कल्पना कीजिए कि आपको दुनिया के एक ऐसे कोने में छोड़ दिया जाए जहां सूरज की रोशनी जमीन को छूने के लिए तरसती है, जहां की हवा में इतनी नमी है कि आपको महसूस होगा कि आप पानी के भीतर सांस ले रहे हैं, और जहां हर कदम पर मौत आपका इंतजार कर रही है। ये कोई हॉलीवुड फिल्म का सेट नहीं है, बल्कि हमारे ग्रह का वो हिस्सा है जिसे हम अमेज़न वर्षावन के नाम से जानते हैं। एक ऐसा रहस्यमयी साम्राज्य जो इतना विशाल है कि अगर ये एक देश होता तो दुनिया का 9वां सबसे बड़ा देश कहलाता। लेकिन क्या आप जानते हैं कि जिस जंगल को हम पृथ्वी के फेफड़े कहते हैं, वो असल में हमें डराने के लिए काफी है। आज के इस वीडियो में हम अमेज़न के उन अनसुलझे रहस्यों, उन खतरनाक जीवों और उस अनोखी दुनिया की गहराई में उतरेंगे जिसके बारे में आपने आज से पहले कभी नहीं सुना होगा। इसलिए अपनी सीट बेल्ट बांध लीजिए, क्योंकि ये सफर बहुत ही रोमांचक होने वाला है। अमेज़न की इस भूल भुलैया में घुसते ही जो सबसे पहली चीज आपको हैरान करेगी वो है यहाँ का घनापन। यहाँ के पेड़ इतने करीब और इतने ऊंचे हैं कि उन्होंने आसमान में एक ऐसी छत बना दी है जिसे वैज्ञानिक कैनोपी कहते हैं। यह छत इतनी मोटी है कि जब ऊपर बारिश होती है तो पानी की एक बूंद को जमीन तक पहुंचने में लगभग 10 मिनट का समय लग जाता है। जी हाँ, आपने सही सुना, पूरे 10 मिनट। इसी वजह से अमेज़न का निचला हिस्सा हमेशा अंधेरे में डूबा रहता है। यहाँ दिन के 12 बजे भी ऐसा महसूस होता है जैसे शाम हो गई हो। इस स्थायी अंधेरे ने यहाँ एक ऐसी इकोसिस्टम को जन्म दिया है जो दुनिया में कहीं और नहीं मिलती। यहाँ करीब 390 अरब पेड़ हैं और उनकी 16,000 से भी ज्यादा प्रजातियां हैं। अब जरा सोचिए, इतने पेड़ों के बीच क्या क्या छिपा हो सकता है। अमेज़न सिर्फ पेड़ों का झुंड नहीं है, बल्कि ये 9 देशों की सीमाओं को अपने भीतर समेटे हुए है। ब्राजील में इसका सबसे बड़ा हिस्सा है, लेकिन पेरू, कोलंबिया और वेनेजुएला जैसे देशों तक इसकी जड़ें फैली हुई हैं। इस जंगल का असली राजा है यहाँ बहने वाली अमेज़न नदी। यह नदी नहीं बल्कि समंदर का एक हिस्सा लगती है। क्या आप जानते हैं कि अमेज़न नदी हर सेकंड 2 लाख घन मीटर पानी अटलांटिक महासागर में छोड़ती है। यह इतना पानी है कि दुनिया की अगली 7 सबसे बड़ी नदियों को मिला दिया जाए तो भी अमेज़न भारी पड़ेगी। इस नदी की गहराई और इसके बहाव के नीचे ऐसे जीव रहते हैं जिन्हें देखकर वैज्ञानिकों के भी पसीने छूट जाते हैं। यहाँ रहने वाली पिंक डॉल्फिन से लेकर बिजली के झटके देने वाली ईल तक हर जीव ने यहाँ सरवाइव करने का अपना एक तरीका ढूंढ लिया है। लेकिन अमेज़न सिर्फ अपनी खूबसूरती के लिए नहीं, बल्कि अपनी खौफनाक हकीकत के लिए भी जाना जाता है। यहाँ का हर इंच संघर्ष से भरा है। यहाँ की मिट्टी उतनी उपजाऊ नहीं है जितनी लोग सोचते हैं, फिर भी यहाँ की हरियाली दुनिया को ऑक्सीजन दे रही है। वैसे क्या आपने अभी तक वीडियो को लाइक किया? अगर आप ऐसे ही रिसर्च बेस्ड और रोमांचक वीडियो देखना पसंद करते हैं तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दें, ताकि आप अमेज़न की इस यात्रा का कोई भी हिस्सा मिस न करें। चलिए अब वापस चलते हैं उस जंगल की गहराई में जहां खतरा हर पल रंग बदलता है। बायोडाइवर्सिटी। यहाँ हर 3 दिन में एक नई प्रजाति की खोज होती है, लेकिन जितनी खूबसूरती यहाँ के फूलों और पक्षियों में है, उतना ही जहर यहाँ के छोटे छोटे मेंढकों में भी है। यहाँ पाया जाने वाला पॉइजन डार्ट फ्रॉग अमेज़न के सबसे बड़े रहस्यों में से एक। दिखने में बेहद सुंदर और चमकीला होता है, लेकिन इसके शरीर में इतना जहर होता है कि ये 10 वयस्क इंसानों को पल भर में मौत की नींद सुला सकता है। यहाँ के शिकारियों की बात करें तो जगुआर का नाम सबसे ऊपर आता है। यह एक ऐसा शिकारी है जो न केवल जमीन पर दौड़ता है, बल्कि पानी में घुसकर मगरमच्छों का भी शिकार कर लेता है। इसकी पकड़ इतनी मजबूत होती है कि यह सीधे शिकार की खोपड़ी को अपने दांतों से चकनाचूर कर देता है। लेकिन क्या जगुआर इस जंगल का सबसे बड़ा खतरा है? शायद नहीं। इस जंगल की असली दहशत तो वो जीव है जो बिना आवाज किए पानी के भीतर सरकता है, द माइटी एनाकोंडा। एनाकोंडा की बात आते ही रोंगटे खड़े हो जाते हैं। ग्रीन एनाकोंडा, जो अमेज़न के दलदलों और नदियों में राज करता है, दुनिया का सबसे भारी सांप है।
यह 25 फीट से भी ज्यादा लंबा हो सकता है और इसका वजन 250 किलो तक जा सकता है। यह अपने शिकार को डसता नहीं है, बल्कि उसे अपनी कुंडली में जकड़कर उसकी हड्डियां चटका देता है। जैसे जैसे शिकार सांस छोड़ता है, एनाकोंडा अपनी पकड़ और मजबूत करता जाता है, जब तक कि दिल धड़कना बंद न कर दे। और सबसे हैरान करने वाली बात जानते हैं क्या है? यह पानी के नीचे 10 मिनट तक अपनी सांस रोककर शिकार का इंतजार कर सकता है। इसकी आंखें सिर के बिल्कुल ऊपर होती हैं, जिससे यह पानी की सतह के नीचे रहकर भी बाहर सब कुछ देख सकता है। लेकिन अमेज़न के पानी में सिर्फ एनाकोंडा का खौफ नहीं है। यहाँ ब्लैक केमैन नाम का एक ऐसा मगरमच्छ पाया जाता है जो एनाकोंडा तक को अपना निवाला बना सकता है। यह 16 से 20 फीट तक लंबा होता है और इसके जबड़ों की ताकत इतनी है कि यह लोहे की चादर को भी मोड़ दे। अमेज़न में खतरा सिर्फ बड़े जानवरों से ही नहीं है, यहाँ छोटे शिकारी भी उतने ही जानलेवा हैं। क्या आपने कभी बुलेट आंट यानी गोली वाली चींटी के बारे में सुना है? इस चींटी का आकार तो छोटा है, लेकिन इसका डंक दुनिया में सबसे दर्दनाक माना जाता है। वैज्ञानिकों का कहना है कि इसके काटने पर ऐसा महसूस होता है जैसे शरीर में गोली मार दी गई हो। ये दर्द अगले 24 घंटों तक कम नहीं होता। अमेज़न की कुछ जनजातियों में तो लड़कों को मर्द साबित करने के लिए इन चींटियों से भरे दस्ताने पहनने पड़ते हैं। जरा सोचिए उस दर्द की इंतहा क्या होती होगी। लेकिन जहां एक तरफ ये दर्दनाक सच हैं, वहीं दूसरी तरफ अमेज़न में ऐसी रहस्यमयी जगहें भी हैं जो विज्ञान को चुनौती देती हैं। ऐसी ही एक जगह है शाने तिम्पिश्का, जिसे उबलती हुई नदी कहा जाता है। अमेज़न के घने जंगलों के बीच करीब 6 किलोमीटर लंबी यह नदी इतनी गर्म है कि इसमें गिरने वाला कोई भी जीव जिंदा नहीं बचता। यहाँ का तापमान 90 डिग्री सेल्सियस से भी ऊपर चला जाता है। आमतौर पर उबलती नदियाँ किसी ज्वालामुखी के पास होती हैं, लेकिन अमेज़न की यह नदी किसी भी सक्रिय ज्वालामुखी से लगभग 700 किलोमीटर दूर है। वैज्ञानिक आज भी हैरान हैं कि आखिर इस पानी को इतना गर्म कौन कर रहा है। कुछ रिसर्चर्स का मानना है कि पृथ्वी की गहराई से आने वाले गर्म झरने दरारों के जरिए इस नदी में मिलते हैं, जो इसे एक प्राकृतिक गीजर बना देते हैं। इस नदी का पानी इतना साफ और गर्म है कि यहाँ की जनजातियाँ इसे पवित्र मानती हैं और इसका इस्तेमाल इलाज और खाना पकाने के लिए करती हैं। अमेज़न की ये जादुई और खतरनाक दुनिया हमें यह सिखाती है कि प्रकृति कितनी विशाल और ताकतवर है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस घने अंधेरे जंगल के बीच कभी एक विशाल शहर बसा हुआ करता था? सदियों से लोग मानते थे कि अमेज़न में कोई बड़ी सभ्यता नहीं रह सकती, क्योंकि यहाँ की मिट्टी खेती के लिए अच्छी नहीं है। लेकिन हाल ही में हुई लिडार तकनीक की रिसर्च ने सबको चौंका दिया है। लेजर स्कैनिंग की मदद से जंगलों के नीचे छिपे हुए विशाल ढांचे, सड़कें और पिरामिड नुमा आकृतियां मिली हैं। ये इस बात का सबूत है कि हजारों साल पहले यहाँ लाखों लोग रहा करते थे, जिन्होंने एक ऐसा आर्किटेक्चर तैयार किया था जिसे आज का आधुनिक इंसान भी नहीं समझ पा रहा। इसे एल दोराडो या सोने का शहर कहने वाले लोग शायद गलत नहीं थे। वैसे इस रहस्यमयी सफर में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं। अगर आपको अमेज़न के जंगल में एक रात बितानी पड़े तो आप अपने साथ क्या लेकर जाएंगे? कमेंट में जरूर बताएं। और हाँ, अगर आपको इस वीडियो की जानकारी पसंद आ रही है तो सब्सक्राइब बटन दबाना न भूलें, क्योंकि अभी तो हम अमेज़न के उन हिस्सों की ओर बढ़ रहे हैं जहां जाने की हिम्मत आज तक कोई नहीं कर पाया है। इन प्राचीन शहरों के अवशेषों के साथ साथ अमेज़न की एक और अनसुलझी पहेली है, यहाँ की ब्लैक अर्थ या टेरा प्रेटा। यह एक ऐसी मानव निर्मित मिट्टी है जो हजारों सालों के बाद भी आज दुनिया की सबसे उपजाऊ मिट्टी मानी जाती है। जहां अमेज़न की सामान्य मिट्टी पोषक तत्वों की कमी से जूझती है, वहीं ये काली मिट्टी खुद को रिन्यू करती रहती है। प्राचीन लोगों ने इसे कैसे बनाया, ये आज भी एक बड़ा राज है। कुछ वैज्ञानिकों का मानना है कि इसमें चारकोल, हड्डियों और खाद का ऐसा मिश्रण है जो हजारों सालों तक कार्बन को सोख कर रख सकता है। अगर हम आज इस तकनीक को समझ लें
तो हम पूरी दुनिया की खेती की समस्या को हल कर सकते हैं। लेकिन इस हरियाली और रहस्य के पीछे एक काला सच भी छिपा है। अमेज़न की ये अनमोल विरासत तेजी से खत्म हो रही है। हर मिनट फुटबॉल के एक मैदान जितने जंगल को काटा जा रहा है। ये सिर्फ पेड़ों की कटाई नहीं है, बल्कि उन हजारों प्रजातियों का कत्ल है जिनके बारे में हमने अभी तक जाना भी नहीं है। जब ये पेड़ कटते हैं तो अरबों टन कार्बन डाइऑक्साइड वायुमंडल में छूटती है, जो ग्लोबल वार्मिंग को और तेज कर रही है। अमेज़न के बिना पृथ्वी का संतुलन बिगड़ जाएगा और इसका असर सिर्फ दक्षिण अमेरिका पर नहीं, बल्कि आप पर और हम पर भी होगा। पर रुकिए, अमेज़न की कहानी सिर्फ पेड़ों और मिट्टी तक सीमित नहीं है। यहाँ की सबसे बड़ी ताकत है यहाँ की अनकॉन्टैक्टेड ट्राइब्स, यानी वो कबीले जिन्होंने आधुनिक दुनिया से कभी हाथ नहीं मिलाया। ये लोग आज भी उसी तरह रहते हैं जैसे हमारे पूर्वज पाषाण युग में रहते थे। इनके लिए आसमान में उड़ता हुआ हवाई जहाज आज भी किसी उड़ते हुए देवता या शैतान की तरह है। क्या आपको पता है कि इनमें से कुछ जनजातियां बाहरी लोगों को देखते ही तीर कमान से हमला कर देती हैं? वे ऐसा क्यों करती हैं? क्या उन्हें किसी बात का डर है, या फिर वे किसी ऐसी चीज की रक्षा कर रहे हैं जो हमारे पास नहीं है? ये सब सुनकर ऐसा लगता है जैसे हम किसी दूसरी ही दुनिया की बात कर रहे हैं। ये अनकॉन्टैक्टेड जनजातियां सिर्फ जंगल में रहने वाले लोग नहीं हैं, बल्कि ये इस धरती के सबसे सच्चे रक्षक हैं। ब्राजील की सरकार और फुनई जैसी संस्थाएं सैटेलाइट और ड्रोन्स की मदद से इन पर नजर रखती हैं, ताकि कोई बाहरी इंसान इनके इलाके में घुसकर इन्हें नुकसान न पहुंचा सके। आपको जानकर हैरानी होगी कि एक साधारण सी सर्दी खांसी, जो हमारे लिए मामूली बात है, इन लोगों के लिए जानलेवा साबित हो सकती है, क्योंकि इनका शरीर आधुनिक बीमारियों के खिलाफ इम्यून नहीं है। ये लोग जंगल के साथ ऐसे तालमेल में रहते हैं जिसे समझना हमारे लिए लगभग नामुमकिन है। ये जानते हैं कि किस पौधे से जहर बनता है और किस जड़ से लाइलाज बीमारी ठीक हो सकती है। असल में अमेज़न को दुनिया की सबसे बड़ी फार्मेसी कहा जाता है। आज हम आधुनिक चिकित्सा में जो दवाइयां इस्तेमाल करते हैं, उनमें से 25% के घटक अमेज़न के पौधों से आते हैं। लेकिन चौंकाने वाली बात यह है कि वैज्ञानिकों ने अभी तक यहां के केवल 1% पौधों का ही गहराई से अध्ययन किया है। जरा सोचिए, बाकी के 99% पौधों में कैंसर या एड्स जैसी बीमारियों का इलाज छिपा हो सकता है, जिसे हम हर दिन वनों की कटाई के साथ खो रहे हैं। अमेज़न के बारे में एक और ऐसी सच्चाई है जो आपको सोचने पर मजबूर कर देगी कि प्रकृति कितनी बड़ी इंजीनियर है। इसे फ्लाइंग रिवर्स, यानी उड़ने वाली नदियां कहा जाता है। हम सब जानते हैं कि नदियां जमीन पर बहती हैं, लेकिन अमेज़न के ऊपर आसमान में भी पानी का एक विशाल सैलाब बहता है। यहाँ के अरबों पेड़ वाष्पोत्सर्जन के जरिए हर दिन अरबों लीटर पानी भाप बनकर आसमान में छोड़ते हैं। ये पानी घने बादलों का रूप लेकर हवा के साथ बहता है और न केवल अमेज़न, बल्कि पूरे दक्षिण अमेरिका, यहाँ तक कि अमेरिका के कुछ हिस्सों में भी बारिश करवाता है। अगर ये जंगल न हो तो आधी दुनिया सूखे की चपेट में आ जाएगी। ये फ्लाइंग रिवर्स अमेज़न के इकोसिस्टम की जान है। रात के अंधेरे में ग्लास फ्रॉग जैसे जीव निकलते हैं, जिनका शरीर कांच की तरह पारदर्शी होता है। आप उनके अंदर धड़कते हुए दिल को साफ देख सकते हैं। वहीं दूसरी तरफ लाल आंखों वाले पेड़ के मेंढक अपनी चमकती आंखों से अंधेरे में शिकार ढूंढते हैं। अमेज़न की रात जितनी खूबसूरत है, उतनी ही घातक भी है, क्योंकि यहाँ के सबसे फुर्तीले शिकारी जैसे ऑसेलॉट और जगुआर रात के अंधेरे का ही फायदा उठाते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस वीडियो को यहाँ तक देख चुके हैं, तो इसका मतलब है कि आपको दुनिया के अनसुलझे रहस्यों में दिलचस्पी है। तो भाई, देर किस बात की? इस वीडियो को एक लाइक दें और चैनल को सब्सक्राइब करके उस बेल आइकन को दबाना ना भूलें। आपका एक सब्सक्राइब हमें ऐसी और भी गहरी रिसर्च करने के लिए मोटिवेट करता है। चलिए अब वापस चलते हैं उन गहरे राजों की ओर जो अमेज़न की मिट्टी के नीचे दबे हुए हैं। अमेज़न का भूगोल भी बड़ा अजीबोगरीब है। क्या आपने कभी सोचा है कि इतने विशाल जंगल को खाद कहां से मिलती है?
आपको जानकर बहुत हैरानी होगी कि अमेज़न को जिंदा रखने के लिए हजारों मील दूर स्थित सहारा रेगिस्तान से मदद मिलती है। जी हां, सहारा रेगिस्तान की रेत हवा के साथ उड़कर अटलांटिक महासागर को पार करती हुई अमेज़न तक पहुंचती है। इस रेत में फास्फोरस जैसे जरूरी पोषक तत्व होते हैं जो अमेज़न की मिट्टी को वो ताकत देते हैं जिससे ये घने जंगल फलते फूलते हैं। यानी दुनिया का सबसे सूखा हिस्सा दुनिया के सबसे हरे भरे हिस्से का पोषण कर रहा है। प्रकृति का ये चक्र इतना सटीक है कि अगर सहारा की धूल आना बंद हो जाए तो अमेज़न का अस्तित्व खतरे में पड़ सकता है। लेकिन इस सब के बीच एक और रहस्य है जो अमेज़न के पानी के नीचे छिपा है। पिंक रिवर डॉल्फिन। ये डॉल्फिन्स समुद्र की डॉल्फिन्स से अलग होती हैं। इनका रंग गुलाबी होता है और ये अपनी गर्दन को 90 डिग्री तक घुमा सकती हैं, जिससे ये पेड़ों की जड़ों के बीच फंसे शिकार को आसानी से पकड़ लेती हैं। स्थानीय लोगों की मान्यताओं के अनुसार ये डॉल्फिन्स जादुई होती हैं और रात के समय खूबसूरत इंसानों का रूप धारण करके गांव वालों को रिझाने आती हैं। हालांकि ये सिर्फ लोक कथाएं हैं, लेकिन ये इस बात का सबूत है कि अमेज़न का हर जीव इंसानी कल्पनाओं को एक नई दिशा देता है। जैसे जैसे हम अमेज़न की गहराई में और अंदर जाते हैं, हमें ऐसे पेड़ मिलते हैं जो चल सकते हैं। इन्हें वॉकिंग पाम ट्री कहा जाता है। इनकी जड़ें जमीन के ऊपर होती हैं और जब इन्हें सूरज की रोशनी की जरूरत होती है तो ये अपनी पुरानी जड़ों को सड़ाकर नई दिशा में नई जड़ें फैला लेते हैं, जिससे ये साल भर में कुछ सेंटीमीटर तक अपनी जगह बदल सकते हैं। इस जंगल में सब कुछ जीवित है, सब कुछ बदल रहा है और सब कुछ एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। पर क्या ये जुड़ाव हमेशा बना रहेगा? अमेज़न के सबसे डरावने शिकारी केवल जानवर नहीं है। यहाँ कॉर्डिसेप्स नाम की एक फंगस पाई जाती है जिसे ज़ॉम्बी फंगस भी कहते हैं। ये फंगस कीड़ों, खासकर चींटियों के दिमाग पर कब्जा कर लेती है। संक्रमित होने के बाद चींटी अपनी मर्जी खो देती है और एक ऊंचे पत्ते पर जाकर चिपक जाती है, जहां से फंगस उस चींटी के शरीर को फाड़कर बाहर निकलता है और अपने स्पोर्स यानी बीजाणु हवा में फैला देता है ताकि बाकी चींटियों को भी शिकार बनाया जा सके। यह सब सुनकर ऐसा लगता है जैसे हम किसी दूसरी ही दुनिया की बात कर रहे हैं। ज़ॉम्बी फंगस और चलते हुए पेड़ों की यह दास्तान तो बस एक शुरुआत है, क्योंकि अमेज़न के आसमान में एक ऐसा शिकारी राज करता है जिसे देखकर बड़े बड़े बंदर भी थर थर कांपते हैं। हम बात कर रहे हैं हार्पी ईगल की। यह दुनिया के सबसे शक्तिशाली बाज में से एक है। इसके पंखों का फैलाव 7 फीट तक हो सकता है और इसके पंजे एक ग्रिजली भालू के नाखूनों जितने बड़े होते हैं। ये इतनी ताकतवर है कि पेड़ों की टहनियों के बीच से उड़ते हुए एक बंदर या स्लॉथ को उठाकर ले जा सकती है। इसकी नजरें इतनी तेज होती हैं कि घने पत्तों के बीच छिपे शिकार को भी ये दूर से पहचान लेती हैं। लेकिन अमेज़न में हर शिकारी का अपना एक इलाका है। जहां आसमान में ईगल का राज है, वहीं पानी के भीतर एक ऐसा जीव रहता है जिसके बारे में सुनकर ही लोगों के हाथ पांव ठंडे हो जाते हैं। पिरान्हा। अक्सर फिल्मों में दिखाया जाता है कि पिरान्हा मछलियां इंसानों को चंद सेकंड में कंकाल बना देती हैं, लेकिन हकीकत थोड़ी अलग है। पिरान्हा आमतौर पर मरे हुए जानवरों को खाती हैं और इंसानों पर हमला तभी करती हैं जब पानी का स्तर बहुत कम हो जाए और उन्हें खाना न मिल रहा हो। लेकिन फिर भी इनके ब्लेड जैसे तेज दांतों से बचकर रहना ही समझदारी है। वैसे क्या आपको पता है कि इसी नदी में दुनिया की सबसे बड़ी वाटर लिली भी पाई जाती है? इसके पत्ते इतने बड़े और मजबूत होते हैं कि उन पर एक छोटा बच्चा आसानी से बैठ सकता है। ये पत्ते करीब 3 मीटर चौड़े होते हैं और पानी की सतह पर किसी विशाल थाली की तरह तैरते रहते हैं। प्रकृति का ये संतुलन वाकई लाजवाब है। एक तरफ जानलेवा शिकारी और दूसरी तरफ इतनी कोमल लेकिन शक्तिशाली वनस्पति। अमेज़न की इस अविश्वसनीय दुनिया के बारे में जानकर क्या आपको गर्व महसूस नहीं हो रहा कि हमारे पास ऐसा प्राकृतिक खजाना है? अगर हाँ, तो इस वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक इस जानकारी को और भी लोगों तक पहुंचाने में मदद करेगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं
तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि अभी हम उस रहस्य की ओर बढ़ रहे हैं जिसे सालों तक अमेज़न की हरियाली ने दुनिया की नज़रों से छिपाए रखा था। ये रहस्य है अमेज़न के जियोग्लिफ्स। जब हाल के वर्षों में वनों की कटाई हुई तो जमीन पर कुछ अजीबोगरीब आकृतियां दिखाई दी। विशाल घेरे, चौकोर टिप्पे और टेढ़ी मेढ़ी लाइनें जो मीलों तक फैली हुई थीं। ये आकृतियां हजारों साल पुरानी हैं और इन्हें जमीन खोदकर बनाया गया था। ये इतनी सटीक हैं कि इन्हें केवल आसमान से ही सही ढंग से देखा जा सकता है। अब सवाल ये उठता है कि हजारों साल पहले बिना किसी आधुनिक तकनीक या हवाई जहाज के प्राचीन लोगों ने इतनी सटीक आकृतियां कैसे बनाईं? और सबसे बड़ी बात, उनका मकसद क्या था? क्या ये किसी प्राचीन कैलेंडर का हिस्सा थे या फिर एलियंस के लिए बनाए गए कोई संकेत? वैज्ञानिक आज भी इन सवालों के जवाब ढूंढ रहे हैं। यह खोज इस बात की ओर इशारा करती है कि अमेज़न कभी एक वीरान जंगल नहीं था, बल्कि यहाँ एक बहुत ही विकसित और बुद्धिमान सभ्यता रहती थी जो शायद आज के इंसानों से कहीं ज्यादा प्रकृति को समझती थी। अमेज़न का महत्व सिर्फ यहाँ के जीवों या रहस्यों तक सीमित नहीं है। इसे दुनिया का एयर कंडीशनर भी कहा जाता है। यह जंगल कार्बन डाइऑक्साइड को सोखकर उसे ऑक्सीजन में बदल देता है, जिससे धरती का तापमान नियंत्रित रहता है। लेकिन आज इस सिस्टम पर खतरा मंडरा रहा है। अवैध माइनिंग यानी सोने की खदानों के चक्कर में यहाँ की नदियों में पारा घोला जा रहा है। यह जहर न केवल मछलियों को मार रहा है, बल्कि उन जनजातियों को भी बीमार कर रहा है जो हजारों सालों से इस नदी का पानी पीती आई हैं। सोचिए, अगर अमेज़न खत्म हो गया तो क्या होगा? शायद हम एक ऐसी आपदा की ओर बढ़ेंगे जिसे कोई भी तकनीक नहीं रोक पाएगी। लेकिन अभी भी उम्मीद बाकी है। अमेज़न को बचाना पूरी मानवता का फर्ज है, क्योंकि अमेज़न नहीं तो हम भी नहीं। वो खून जैसा लाल पदार्थ जिसे स्थानीय लोग सांग्रे डे ग्राडो या ड्रैगन का खून कहते हैं, असल में एक पेड़ का गोंद है। जब आप इस पेड़ की छाल को काटते हैं तो ऐसा लगता है जैसे जंगल खुद रो रहा हो। लेकिन दोस्तों, इन सब रहस्यों से बड़ा एक और कड़वा सच है जिसके बारे में आज हमें बात करनी होगी। अमेज़न एक ऐसे टिपिंग पॉइंट या निर्णायक मोड़ पर खड़ा है जहां से वापसी का कोई रास्ता नहीं होगा। वैज्ञानिकों का कहना है कि अगर इस जंगल का 20 से 25% हिस्सा और कट गया तो यह खुद को बनाए रखने की क्षमता खो देगा। इसके बाद अमेज़न धीरे धीरे एक सूखे घास के मैदान यानी सवाना में बदल जाएगा। जरा सोचिए, वो करोड़ों जीव कहाँ जाएंगे? वो उड़ने वाली नदियां कहाँ से आएंगी? और हम उस ऑक्सीजन का क्या करेंगे जो आज हमें मुफ्त में मिल रही है? यह सिर्फ पर्यावरण की बात नहीं है, यह हमारे अस्तित्व की लड़ाई है। अमेज़न हमें ये याद दिलाता है कि हम प्रकृति के मालिक नहीं, बल्कि उसका एक छोटा सा हिस्सा हैं। अगर हम उसे चोट पहुंचाते हैं तो असल में हम खुद को चोट पहुंचा रहे होते हैं। अमेज़न की इस यात्रा ने हमें दिखाया कि यहाँ मौत और जिंदगी एक साथ चलते हैं। यहाँ एक तरफ पिरान्हा की भूख है तो दूसरी तरफ ड्रैगन ब्लड की मरहम। यहाँ की हरियाली जितनी खूबसूरत है, उसका अंधेरा उतना ही गहरा है। लेकिन यही विरोधाभास अमेज़न को दुनिया की सबसे जादुई जगह बनाता है। इस जंगल ने लाखों सालों से खुद को सुरक्षित रखा है, लेकिन आज इसे हमारी मदद की जरूरत है। हम और आप शायद वहां जाकर पेड़ नहीं लगा सकते, लेकिन हम जागरूकता फैला सकते हैं। ये छोटा सा कदम भी एक बड़ी लहर पैदा कर सकता है। तो कैसी लगी आपको अमेज़न के इन घने और रहस्यमयी रास्तों की ये सैर? क्या आपको अब भी लगता है कि इंसान ने इस दुनिया को पूरी तरह समझ लिया है, या फिर आपको लगता है कि अभी भी बहुत कुछ ऐसा है जो हमारी पहुंच से कोसों दूर है? कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर शेयर करें, क्योंकि आपके विचार हमारे लिए बहुत मायने रखते हैं। अगर इस वीडियो ने आपको कुछ नया सिखाया हो या आपको अमेज़न के प्रति एक नई नज़र दी हो, तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वे भी इस कुदरती अजूबे को करीब से जान सकें। जाने से पहले एक बार फिर याद दिला दूं, अगर आपने अभी तक हमारे इस सफ़र में शामिल होने के लिए सब्सक्राइब बटन नहीं दबाया है
तो अभी दबा दें। ऐसे ही और भी रोमांचक, रहस्यमयी और जानकारी से भरे वीडियो हम आपके लिए लाते रहेंगे। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए और अमेज़न की इस गहराई को हमारे साथ महसूस करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए रहस्य और एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए सुरक्षित रहें और प्रकृति का सम्मान करना न भूलें।